तो भाग गई। गाय है, अब पकड़ी जाएगी। भाई पकड़ लेगा इसको। पाँव में रस्सी फंस गई। लो जी अपनी जगह पे चली गई। पार ली। और देख लो, जैसे ही मौका मिला, मौके पे चौका लगाने वाला था ये बैल। यहाँ से तो यार गुजरने का रास्ता भी नहीं है, कैसे गुजरे। चलो देखते हैं फिर। ये लो, आहा हा, ओ हो, ओ तेरी नू, अभी गिरने लगा था मैं। माशाल्लाह ये दोनों खूबसूरत है।